हाय फ्रेंड्स, तो ये देखिए आज मैं आपको जो वीडियो बना के दिखा रहा हूँ यहाँ की ट्राम। ये जो ट्राम आती है ना, यहाँ पर फुल्ली एसी ट्राम होती है और सब फैसिलिटीज़ होती है दोस्तों। हर जगह से हर जगह जाती है। आप खुद देख रहे हैं कि ये फुल्ली एसी है, कोई इसमें तकलीफ नहीं है और जितनी सीटें हैं उतने ही लोग बैठते हैं। तो दोस्तों ध्यान रखिए, आपको वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब जरूर करिए।